इशू आया बाइक में, इंजन की नॉइस आई वो पहले आप वेलकम बैक विद न्यू बॉम्ब व्लॉग। तो गाइस कैसे सारे सेक्सी रहो। सो गाइस अभी तो आप सीरीज चेक कर ली होगी आपने अभी तक तो सारी, में भी चंडीगढ़ और कुल्लू वाली है ना। तो जब मैं आपको बताता हूँ क्या इशू आया बाइक में ट्रिप के बाद। ये इशू आया है कि जो इसमें इंजन की नॉइस आई वो पहले आप वीडियो नहीं मैंने वो चेक करो। ऐसे में मैं भी जा रहा हूँ एजेंसी हूँ, मैं आपको पूछूँगा क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, तो वहाँ पे जाके लगेगा पता है ना। बाकी चलते हैं, तब तक आप वीडियो देखो और मैं तब तक मैं रेडी होता हूँ। रेडी तो क्या हेलमेट लेना और चाबी लेनी और निकलता हूँ और बाइक पे मिलता, फिर वहाँ पे फिर से सुनाता हूँ आपको बाइक की अब ये आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। बहुत नॉइस से ऐसी आवाज़ आती है, जैसे नॉर्मल तो आती है ना ड्यूक की, ऐसे मैंने सिंगल सिलेंडर की और हाई कंप्रेस वाला इंजन है इसमें तो आती है नॉर्मल, बट बहुत ज़्यादा आ रही नॉइस। मैं आपको दिखाता हूँ, पहले वीडियो देखो फिर आपको मिलता हूँ ठीक। सो गाइस आई होप कैमरा क्लियर साफ हो और देख सकते हो ट्रिप से आने के बाद कुछ इसमें इशू आया इंजन में, देख सकते हो आपको बताता हूँ। देखो जैसे वीडियो देख ली होगी आपने, साउंड सुनो टिक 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 टिक। एक तो बेस आ रहा है ना इसका जो एग्जॉस्ट नोट है और इसका टिक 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 आ रही है ना, देखना भी देखो थोड़ी आ रही है ना। बाकी वीडियो बनाई थी मैंने वो भी दिखा देंगे, अगर अभी इतनी मेरे को लगे ना उतनी कर रही है, बाकी देखते हैं। और इसके गियर वाले भी टाइट कराना पड़ेगा। तो निकलते हैं गाइस, क्या सीन आ गई टींगू डींगू अगर ठीक करवा ही लेते हैं, क्यों ज़्यादा फिर खर्चा नहीं। अच्छा डर ही गया नॉर्मल नॉइस होती है KTM के इंजन में, बट इतनी भी नहीं होती है जितनी इसमें होती है। देख सकते हो टिक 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 की जैसी आवाज़ आ रही है। तो गाइस अभी आ रही है देखो नॉर्मल, जैसे एक एग्जॉस्ट की साउंड आ रही है और ये देख सकते हो ची मतलब ऐसे कुछ हिल रहा है जैसे ना। ये देखते हो क्या बोलते हैं, मेरे को तो चेन टेंशनर की आवाज़ लग रहा है कि चेन टेंशनर होता है ना जो, वो ये नहीं पता क्या होता क्या है उसका फंक्शन है कि क्या है वो, बट इतना पता है कि चेन टेंशनर की। मतलब पूछा था मैंने जिस भाई से मैंने काम कराया है उनसे पहले पूछा था कि बोला ले आई हो, तो मैंने बोला वीडियो में देख लो ले आने का, फिर पैसा नहीं हो आपका सामान नहीं फिर खाना। तो उन्होंने बोला हाँ चेन टेंशनर ही है, वैसे तो करवा ली एक बार चेक और वरना चेंज करवा लियो। बाकी देखते हैं कितने का आता है वो। एक तो डर लगता है इनके पार्ट साला महंगा होता है भैया और जो यार कहते हैं। और इसमें गाय स्पेस नहीं है, वो उस्ताद अरे खा रही है आवाज़। ये जो फील है ना भाई यही दे सकती है और नहीं दे सकती भाई। वो क्लोज कॉल है। आई होप आपको गाइस सीरीज में मजा आया होगा। कुल्लू और जो अपने चंडीगढ़ में एक ही वीडियो बनाई थी वैसे तो। बाकी अभी आएंगे इस साल क्रेज ही करना है भाई, नाम बनाना है काम चलाना अपना, ठीक है। टिक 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 आ रही है ना यही आवाज़ है गाइस जो दिल को दर्द ला रही है दर्द भी दिला रही है, डर भी दिलवा रही है। गाने बंद हो गए यार, क्या सीन बुढ़े बिच बन के बताना वो साड़िया पिछे भी देख लिया कर, अद्धा मोड़ देना सी। वेदर गाइस बड़ा क्रेजी है जैसे बाकी तो ट्रिप पे गाइस में मोटी मेरे को मतलब एक्सपेक्ट नहीं था इतना कि ये वो देगी इतनी माइलेज। जो मैं कुल्लू में गया था भाई, क्या बोल सकते क्रेजी ना।
क्या हाल है? बढ़िया। और जी क्या बोल रहे हैं बंदे? क्या बोल रहे हैं? चेन टेंसनर यार वही चेन टेंसनर टाइमिंग चेन के लिए होता है, प्लीज टाइट के लिए। ठीक है ठीक है ठीक है। मैंने बड़का को किया था फ़ोन, उन्होंने बोला यही है, भेज दी थी मैंने इसकी वीडियो बना के। टक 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 ये हो जाता है खराब यार। ये क्यों खराब होता है भाई? तो जो खराब हो बज्जी रहे कैसे नहीं बजता है? पैड कितनी इससे पैड लगी, पैड का डिस्क पैड इतना पीछे बड़ी मोटी संभाले हो, डेढ़ की संभाले हो रात की हर बंदे छोड़ते हैं क्या? जिस सब बने चिपकू तो फटी जानी है। नहीं दे दिया तो गाइस चेंज तो करवा लिया मैंने, 450 कुछ लिए इन्होंने, अब पता नहीं देख रहे भाई चेक करने के है, देखते हैं क्या सीन है। तो ठीक है बोला अभी तो चल पड़ेगी, चलाओ इसको। जब तो उतनी नहीं आ रही बड़ी, मतलब जैसे नॉर्मल आती थी पहले वैसी आ रही है। बाकी इसको धुलवा लेते हैं बाइक को, प्रॉपर करते हैं। ठीक है वैसे तो बाइक का ऐसा कोई सीन नहीं है, बाकी क्या बता जैसे किसी ने लिखा होगा वैसे होगा, बट ऐसे तो ठीक है। टच वुड, बाकी देखते हैं, मिलते हैं फिर आपको। वाह भाई यहाँ पे भी स्पीड ब्रेकर बना दिया डीसी के घर के साथ में। वाह भाई अभी मैं बड़े टाइम बाद आया ना यहाँ से, यहाँ पे गए ही नहीं मैं गाइस। तो मैं चंडीगढ़ से आया, पहाड़ देख सकते हो आप, पहाड़ वही यहाँ पे भी। उस शिट भाई क्या कर रहे हैं ये लोग। ओ भाई साहब क्रेजी ना, अरे महादेव माफ करना। ये देखते हैं गाइस डाउनफॉल और चलता रहता रही, कई बार किसी की नज़र लग जाती है, वही तो मैं यार क्यों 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 क्यों। चलो कोई ना आपका स्पोर्ट होगा तो फिर इसको तो हम क्या बना देंगे, बताओ। चलो कोई ना मेहनत करेंगे ये साल प्रॉपर, कोई ना। इसको नहीं, इसको तो मैं कभी नहीं बेचूंगा भाई, ये अपने साथ ही रहेगी अपने पास ना। इसको चाहे कुछ, इसको मैं चाहे जितने पैसे लगाऊँ इस पर मैं लगाऊंगा। अभी तो चल के करवा ले दे रही है, पर जैसे अपने पास है ना इसको तो मैं पूरा काम करवा दूँगा, देखना। ये वादा है मेरा सबसे पहले। ऐसे ठीक रहे तब तक अपनी फर्स्ट आ जाती है ना, उसके बाद फिर देखो एक चीज़ लेनी है, उसके बाद फिर इस पर फोकस रहेगा मेरा। बस आप सपोर्ट बनाओ यार। चलो देखते हैं, इमोशन है गाइस। बाइकर समझ सकते हैं मेरी फीलिंग क्या होती है उनके लिए। बाइक उनकी गर्लफ्रेंड की जैसे होती है, गर्लफ्रेंड से भी ज़्यादा प्यारी होती है, क्योंकि ये कभी धोखा नहीं देती है, सीधी सी बात। कहाँ जाना, इंडिकेटर दिया है, क्या सीन है यार। इंडी दिख रही यार, ड्यूक क्या हो रहा है सीन का इधर। ये बट जो नहीं यार मैं इसको नहीं, डियाब्लो है गाइस, भाई डियाब्लो। ये जो फील दे सकती है वो कोई नहीं दे सकता है। लोग देखते क्या आ रहा है। तो गाइस मैं यहीं पे धुलाता हूँ बाइक की, मात्र 50 रुपीज़, मात्र 50 रुपये में आपकी बाइक धुल जाती है पूरी। फॉर्म इनका ख़राब हो गया, वैसे फॉर्म के साथ भी 50 में धोते थे। अब इसको धुलवाते हैं क्योंकि बड़ी गंदी हो रखी, फिर इसको ब्लू करके खड़ा देंगे। और ये ठीक है अपनी बाइक, ऐसा कुछ नहीं हुआ इसको, ठीक है। ओ भाई एक्सीडेंट क्रेजी। तो गाइस धुलवा ली अपने बाइक, चलते हैं। 50 रुपये में बाइक धुल जाती है, और क्या चाहिए। आई सीन है अपना। हवा थोड़ी कम है पर खाली पर आएंगे इसको।
लूप करेंगे घर जाके चेन को, बड़ी गंदी हुई रखी थी। ये फायदा गाइस इसमें है ना, गाने गुने चेंज करो, कॉल को उठा लो, जो भी देखना कर लो। हो गया काम, चलते हैं अब घर को। तो गाइस पहुंचने वाले हैं हम घर पे। ट्रैफिक ही बड़ा लगता है आजकल यहाँ पे, क्या सीन है भाई। लग गए पैर गाइस, लग गए पैर। डोंट यूज brakes, only use foots like this, okay, and indicator देख सकते हो ना। अब गया सियास के आवाज है। सेक्सी ना। हाय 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 हो गई ट्रैम्प। ओए तू साले कानू किधर घूमती रहती है, क्यों घूमती रहती। इसके छोटे छोटे और देखो अपनी ब्यूटी। नजर नहीं लगे टचूट, ठीक है ना। लुब्बू ले लेते, अच्छी लग रही है ना। दिलवाई मैंने, दिलवाई साले दिलवाई। रुपया कितना अलाओ। गाइस फाइनली हम घर पहुंच चुके हैं। आपने देख लिया ऐसे ना। अभी करते हैं उसको लूप करते हैं चेन को। मैंने लूप नहीं की थी और मिट्टी थी, अभी धुलाई है तो लूप वगैरह कर लेते हैं, फिर करते हैं अंडर व्लॉग को, ठीक है। मिलते हैं फिर आपको, एक सेकंड जाओ। लूप कर लेते हैं। अब अकेला ही हूँ, पैडॉक स्टैंड भी नहीं है तो चला के कर लेता। तो ऐसे करती है, फिर थोड़ी सी स्वाद अच्छे करेंगे। देखो इसके तीत हमने चमका दिए। प्राइस फाइनली हो चुकी है अपनी बाइक प्रॉपर रेडी क्या मतलब कि अब जाएगी सीधा अपने यहाँ पे गैराज के अंदर। छोटा सा गैराज इसका, फिर इस पर डाल देंगे हम इसका तरपाल कवर इसका, और इसको कर देंगे बंद। फिर कल निकालेंगे, कल हमने जाना शादी में, तब निकालेंगे इसको। और धुलवा लिए प्रॉपर। अभी लुक चेक कर सकते हो क्या सेक्सी लग रही है, टचवुड नजर न लगे। बाकी